हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे आईटेल कीपैड मोबाइल में अगर आपका कोई भी कॉल इसमें आता है और इनका आवाज़ जो है जिससे बात करते समय आपका आवाज़ बहुत कम आता है तो वो वॉल्यूम जो है कैसे बढ़ाएंगे। इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, इसमें आपको वही चीज़ बताएंगे। अगर आपका आईटेल छोटे मोबाइल में कोई भी कॉल आता है और बात करते समय आवाज़ आपको कम सुनाई देता है तो यही सब प्रॉब्लम होता है। तो चलिए वीडियो आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे मेन्यू बटन पे क्लिक करेंगे इस तरह। तो ये जो शॉर्टकट तरीका है, अगर आप कहीं बात उत कर रहे होते हैं तो आपको ओके बटन दबा के ऊपर वाला बटन इससे दबाएंगे तो कॉल वॉल्यूम बढ़ जाता है, ठीक ना। तो हर एक मोबाइल में, छोटे मोबाइल में जो है ये आपको दिया हुआ रहता है। आईटेल का जितने सारे फोन्स है, अगर आप बात कर रहे होते हैं तो आपको ओके बटन दबा के इस ऊपर ऊपर वाला वॉल्यूम को बढ़ाएंगे तो बढ़ जाता है कॉल वॉल्यूम। और अगर आपको मैनुअली चीज़ बताएं तो आपको कैसे करना है वो आपको बता देते हैं। आप मैनुअली इसे बढ़ा सकते हैं। पहले आपको यहाँ पे मेन्यू बटन प्रेस करना है और यहाँ पे आपको सेटिंग पे चल जाना है। इस साइड स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे सेटिंग पे आ गए हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपको फर्स्ट में फ़ोन सेटिंग होगा, फिर कॉल सेटिंग होगा। तो आपको जाना है प्रोफाइल सेटिंग के अंदर। यहाँ पे प्रोफाइल पे आपको जाना है। यहाँ पे प्रोफाइल देख सकते हैं, ये प्रोफाइल आ गया। ये प्रोफाइल पे आपको ओके करना है। प्रोफाइल पे आने के बाद आपको जनरल लिखा होगा, जनरल पे आपको एक बार क्लिक करना है और आपको सेटिंग पे आ जाना है। सेटिंग पे आपको आने के बाद आपको यहाँ पे वॉल्यूम वाला चल जाइएगा, एडजस्ट वॉल्यूम पे आपको चल जाना है। एडजस्ट वॉल्यूम जो लिखा हुआ है देख सकते हैं, यहाँ पे एडजस्ट वॉल्यूम लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है, एडजस्ट वॉल्यूम। अब आपको फर्स्ट में कॉलर रिंगटोन है, ये कॉलर रिंगटोन हो गया कि जैसे आपका जो कॉल आता है वो बजता है, कम ज़्यादा इसका वॉल्यूम कर सकते हैं। दूसरा है मैसेज रिंगटोन, अगर इसका अब कम ज़्यादा करेंगे तो मैसेज जिससे आएगा कम ज़्यादा सुनाई देगा। उसका नीचे वाला हो गया अलार्म, अगर अलार्म का वॉल्यूम कम ज़्यादा करते हैं तो वही सेम प्रक्रिया अलार्म का हो गया। इसी तरह आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे कॉल वॉल्यूम है, तो कॉल वॉल्यूम मतलब कि आप बात जो कर रहे होते हैं वो वॉल्यूम है, तो आपको एक बार ओके करना है। और यहाँ से आपका हो सकता है यहाँ पे अगर इस तरह नीचे वाला बटन से इस तरह कम होगा, यहाँ पे देखिए ये जितना अभी आपको 5 नंबर दिखाई दे रहा है ऐसा देखिए अभी, तो इसको क्या करना, ऊपर वाला बटन को इस तरह दबा देना है। इस तरह ऊपर वाला ऊपर वाला बटन को दबाने के बाद यहाँ पर देखिए 7 कर देना है, ठीक ना। यहाँ अगर आपका 2-3 होगा तो पूरा इस तरह ओके बटन करके इस तरह पूरा फुल कर दीजिएगा और डन कर दीजिएगा। तो यहाँ 7 होना चाहिए, ठीक ना। यह पावर रिंगटोन है, अगर आप पावर मोबाइल को आप बंद करते हैं चालू करते हैं वो रिंगटोन सुनाई देता है वॉल्यूम। तो ये वॉल्यूम को आप बढ़ा देंगे तो आपका कॉल वॉल्यूम जो है यहाँ पे, तो आपका जो बात करते समय जो कॉल आवाज़ कम आता है यहाँ से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह आईटेल का छोटे फ़ोन में अगर कॉल का आवाज़ कम आता है तो उसे बढ़ा सकते हैं। और जैसा हमने बताया कि आप बात कर रहे थे तो उसमें ओके बटन दबा के एक बार ऊपर इस तरह से करेंगे तो यहाँ से भी वॉल्यूम जो है वो बढ़ जाता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा। इस और भी टेक्निकल वीडियो देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सब बेल आइकन दबा दीजिएगा। फिर हम अगले वीडियो में जाए। धन्यवाद।